रुको, रुको, ये 30 सेकंड का फैक्ट मिस मत करना। क्या तुम जानते हो, हमारा ब्रेन पेन फील ही नहीं करता, इसलिए डॉक्टर्स ब्रेन सर्जरी के टाइम पेशेंट को जगाकर ऑपरेशन कर सकते हैं। और एक और शॉकर, आप जब यॉर्निंग करते हो तो वो कंटेजियस होती है। सिर्फ देखने से ही दूसरा भी जम्हा ले लेता है। साइंस बोलता है ये एम्पैथी की वजह से होता है। अगर नया फैक्ट सीखा, लाइक करो।